हमारा नाम वीर सिंह परमार है और आगरा साउंड ऑफ लाइफ से हम करीब 5 साल पहले से जुड़े हुए हैं, जिसमें हमने यहाँ से 2-3 मशीनें खरीदी थी कान के लिए, जो काफ़ी अच्छा काम कर रही हैं। बीच में हमें सर्विस की ज़रूरत पड़ी थी मशीन में कुछ कमी आने पर, तो वो सर्विस भी हमें प्रॉपर टाइम से मिली है और काफ़ी अच्छी होके आई है। बाकी हमें कोई शिकायत नहीं है। आज भी हम किसी काम से आए हैं यहाँ पर और बहुत अच्छी डीलिंग है और बहुत अच्छा काम है यहाँ, अच्छी सर्विस है, अच्छा व्यवहार है।